यदि आप भी इस दिवाली नई बाइक खरीदने की प्लानिंग कर रहे हैं तो आज हम आपके लिए टॉप 5 बेस्ट मोटरसाइकिल की एक लिस्ट लेकर आए हैं। होंडा शाइन में 98 सीसी का एयर कूल्ड इंजन मिलता है जो 7.38 अश्वशक्ति की पावर और 8.04 न्यूटन मीटर का टॉर्क जनरेट करता है। 4 गियर वाली ये बाइक 60 किलोमीटर का माइलेज देती है। कीमत 63,191 रुपये। प्लेटिना में 102 सीसी का एयर कूल्ड इंजन मिलता है जो 7.9 अश्वशक्ति की पावर और 8.3 न्यूटन मीटर का टॉर्क जनरेट करता है। इसमें 4 स्पीड गियरबॉक्स दिया गया है। कीमत 62,000 रुपये। हीरो की यह बाइक 97.2 सीसी एयर कूल्ड इंजन के साथ आती है जो 7.9 अश्वशक्ति की पावर और 8.05 न्यूटन मीटर का टॉर्क जनरेट करता है। ये केवल एक वेरिएंट में उपलब्ध। कीमत 58,739 रुपये। टीवीएस की यह सबसे किफ़ायती बाइक है। इसमें 109.7 सीसी का इंजन दिया गया है जो 8.3 अश्वशक्ति की पावर और 8.7 न्यूटन मीटर का टॉर्क जनरेट करता है। कीमत 55,100 रुपये। हीरो ये भारत की सबसे सस्ती पेट्रोल बाइक है। इसमें 97.2 सीसी का इंजन दिया गया है जो हीरो स्प्लेंडर वाला ही है। ये बाइक तकरीबन 70 किलोमीटर लीटर तक का माइलेज देती है। कीमत 55,992 रुपये। डिस्क्लेमर, बाइक्स की आधिकारिक कीमतों का ऐलान नए जीएसटी स्लैब के लागू होने के बाद किया जाएगा। ये प्राइसिंग शुरुआती गणनाओं पर आधारित है।